आज 16 अप्रैल 1853 है और आज से भारत में रेलवे शुरू हो गई है। हम सब पहली बार ट्रेन देखने प्लेटफॉर्म पर भाग के जा रहे हैं। भारत की ये पहली ट्रेन मुंबई से ठाणे सिर्फ 57 मिनट में जाएगी और मैं पहले यात्रियों में से एक हूँ। देखो, ये है भाप इंजन। पानी को उबालकर भाप बनाई जाती है जो पिस्टन को चलाती है और फिर पहिए घूमते हैं। इसी ताकत से ये ट्रेन 34 किलोमीटर चलेगी। ये देखो दोस्तों, ये पहली रेलवे की टिकट है। इसका किराया सिर्फ 1 रुपया था। आज हम सोच भी नहीं सकते इतने कम पैसों में सफर। क्या आपको पता है, इस पहली ट्रेन में 14 डिब्बे थे और 400 से ज्यादा यात्री थे। यहीं से भारत की रेलवे यात्रा शुरू हुई।